हेलो दोस्तों, स्वागत है हमारे आर वाई टेक यूट्यूब चैनल में। सो गाइज, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि इन्फिनिक्स के किसी भी फ़ोन में साउंड प्रॉब्लम सॉल्व कैसे करें। तो चलिए जानते हैं वीडियो में। सबसे पहले आपको यहाँ से ये देख लीजिए, जैसे मैं आपको बता दे रहा हूँ कैसे सॉल्व करें। तो सबसे पहले वॉल्यूम ऑन ऑफ बटन पर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद अब आपको यहाँ से चेक कर लेना है कि आपका जो साउंड है वो फुल है या नहीं। अगर फुल नहीं होगा तो आपको यहाँ से फुल कर लेना है। फुल करने के बाद अब आपको यहाँ से बैक चले आना है। बैक आने के बाद अब आपको यहाँ से सेटिंग के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सेटिंग वाले पे क्लिक करेंगे आपको फिर से यहाँ पे साउंड का ऑप्शन दिखने को मिल जाएगा। तो आपको फिर से साउंड वाले पे क्लिक कर देना है और उसके बाद फिर से यहाँ से चेक कर लेना है कि आपका जो है वो वॉल्यूम फुल है या कम है। तो सबसे पहले आपको यहाँ से बैक कर लेना है। बैक करने के बाद अब आपको मैं बता दे रहा हूँ कि अगर ऐसे नहीं हुआ तो आपको ये साउंड का प्रॉब्लम कैसे सॉल्व होगा। तो सबसे पहले आपको यहाँ से आपको पावर बटन पे क्लिक करके रखना है। उसके बाद आपको यहाँ से देख लीजिए, यहाँ से दो ऑप्शन आ रहा है, पावर ऑफ का ऑप्शन और रिबूट का। तो आपको यहाँ पे रिबूट अपने फ़ोन को रिबूट कर लेना है। जैसे ही आप फ़ोन को रिबूट करेंगे उसके बाद आपको ये देख सकते हैं आपका फ़ोन जो है वो स्विच ऑफ होकर फिर से ऑन हो जाएगा। उसके बाद आपका जो अगर प्रॉब्लम होगा वो सॉल्व हो जाएगा। उसके बाद अगर ऐसे नहीं होगा, आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होगा, तो आपको यहाँ से ये अगर आपके साउंड में अगर पानी वानी चला जाता है तो उसके कारण भी आपका जो है वो प्रॉब्लम देखने को मिल जाता है। साउंड के रिलेटिव कोई भी प्रॉब्लम होता है तो आपको स्पीकर का जो है वो साफ़ कर लेना है। उसके बाद अगर आपका फिर से प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होगा साउंड का, तो आपको दुकान पे ले जाकर आपको चेक करा लेना है कि आपका जो है प्रॉब्लम सॉल्व कर देगा अगर पानी जाया होगा तो। इसमें एक और भी प्रॉब्लम है, अगर आपका जो हेडफोन जैक है वो उसमें मिट्टी उट्टी चला जाता है, इसके कारण भी आपका जो है वो साउंड का प्रॉब्लम दिखने को मिल जाता है। तो आपको वहाँ भी चेक कर लेना है, आपका जो मिट्टी उट्टी गया होगा तो उसको आपको साफ़ कर लेना है। उसके बाद आपको हेडफोन लगा कर भी चेक कर लेना है 2-3 बार, वो जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा। उसके बाद ये देख सकते हैं जो स्पीकर है इसमें पानी चला जाता है तो ये प्रॉब्लम देखने को मिल जाता है। तो आपको यहाँ पे भी चेक कर लेना है।